अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आप बहुत दिन हो गए मैंने नाते पाक नहीं पढ़ी थी। क्या है कि थोड़ा आवाज़ में जो है गड़बड़ आ गई थी, इसलिए आज अल्लाह का एहसान और करम है, आज मैं तंदुरुस्त हूँ। और तंदुरुस्त होने के बाद में मैं आपको एक बहुत ही प्यारी नाते पाक सुनाने वाला हूँ। तो वीडियो के अंदर बने रहें, इस नाते पाक को पूरा सुने और अपने दोस्तों तक के शेयर ज़रूर करें। तो आइए दोस्तों, हम शुरू करते हैं और आपको एक शानदार प्यारी सी नाते पाक सुनाते हैं। अनवार तबस्सुम की, अनवार तबस्सुम की, खैरात लुटाते हैं। अनवार तबस्सुम की, खैरात लुटाते हैं। अनवार तबस्सुम की, खैरात लुटाते हैं। महबूब की महफिल को, महबूब की महफिल को महबूब सजाते हैं। महबूब की महफिल को महबूब सजाते हैं। अनवार तबस्सुम की, खैरात लुटाते हैं। ये अपने तसव्वुर की मेरा अकीदत है। ये अपने तसव्वुर की मेरा अकीदत है। जब उनका ख्याल आया, जब उनका ख्याल आया, तस्वीर बनाते हैं। जब उनका ख्याल आया, तस्वीर बनाते हैं। अनवार तबस्सुम की, खैरात लुटाते हैं। अनवार तबस्सुम की। तो दोस्तों, कैसी लगी आपको ये नाते पाक? अगर अच्छी लगी हो तो अपने दोस्तों तक शेयर करके इस वीडियो को लाइक कमेंट जरूर करेगा। और अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों तो सब्सक्राइब जरूर से कर लेगा। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों। इसका वाकया मैं आपको बताऊँगा। अगर आपकी कोई पूछना है आपको किसी बारे में तो आप मुझसे बेझिझक कमेंट करके आप मुझसे पूछ सकते हैं। तो मिलता हूँ दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। इजाज़त दीजिए। खुदा हाफिज़।